Hello everyone. Today we learn about sound of vowel A. लास्ट वीडियो में हमने क्या लर्न किया था? वॉवल्स. तो वॉवल्स कौन से होते हैं? A, E, I, O, U. तो इनको हम वॉवल्स कहते हैं. यू रिमेंबर? वेरी गुड. तो आज हम इनमें से वॉवल ए के साउंड के बारे में लर्न करेंगे. विच ए. तो ए के साउंड में क्या होता है? एक तो होता है लॉन्ग साउंड एंड शॉर्ट साउंड. लॉन्ग साउंड ऑफ ए एंड शॉर्ट साउंड ऑफ ए. तो हमें इसके लिए क्या करना है? सबसे पहले यहाँ पर हमारे पास कुछ वर्ड्स हैं जिनको हमने लर्न करना है. उसके बाद हम डिसाइड करेंगे कि कौन सा वर्ड है जिसमें ए का साउंड लॉन्ग आ रहा है और कौन सा वर्ड है जिसमें ए का साउंड है जो शॉर्ट आ रहा है. तो यहाँ पर 2 ऑप्शन है हमारे पास, लॉन्ग साउंड ऑफ ए एंड शॉर्ट साउंड. तो जिसकी आवाज़ लॉन्ग साउंड होगा ए का, उन वर्ड को हम यहाँ पर लिखेंगे और जो शॉर्ट साउंड ऑफ ए होगा उन वर्ड्स को हम यहाँ पर लिखेंगे. फर्स्ट वर्ड हम रीड करते हैं. A double P L E, एप्पल. एप्पल. तो यहाँ पर ए का साउंड क्या आ रहा है? एप्पल. ए. तो यहाँ पर ए के साउंड की जो आवाज़ है वो कैसी आ रही है? ए. ए. तो इट इज़ अ शॉर्ट साउंड ऑफ ए. एप्पल. तो यहाँ पर उसका साउंड जो है ए का वहीं पर रुक गया. एप्पल. तो इट इज़ अ शॉर्ट साउंड ऑफ. एंड नेक्स्ट वन GATE, गेट. गेट. फिर से रिपीट करती हूँ, GATE, गेट. तो यहाँ पर ए का साउंड क्या आ रहा है? लॉन्ग या शॉर्ट? तो यहाँ पर ए का साउंड आ रहा है लॉन्ग. देखो, एप्पल में ए का साउंड क्या आ रहा था? ए. ए. और गेट में ए का साउंड क्या आ रहा है? ए. तो इट मीन यहाँ पर ए का साउंड ए की आवाज़ आ रही है, वहाँ पर ए का साउंड है शॉर्ट साउंड. ओके. यहाँ पर ए की आवाज़, ए साउंड की आवाज़ ए की तरह आ रही है. ए उसमें साउंड आ रहा है ए, तो वहाँ पर वो है लॉन्ग साउंड ऑफ ए. FAN, फैन. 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 तो यहाँ पर उसका साउंड क्या आ रहा है? ए का शॉर्ट. शॉर्ट साउंड है ना. फैन. फैन. ए की आवाज़ आ रही है ना. फैन. यहाँ पर ए का साउंड है वो ए आ रहा है, तो इट इज़ शॉर्ट साउंड. एंड नेक्स्ट वन PLATE, प्लेट. यहाँ पर ए का साउंड क्या आ रहा है? बोलकर देखो, प्लेट. ए के साउंड की आवाज़ कैसे आ रही है? प्ले. ए. यहाँ पर ए के साउंड की आवाज़ ए आ रही है, तो इट मीन इट इज़ अ लॉन्ग साउंड. यहाँ पर ए की आवाज़ आ रही है, ए आ रही है, वहाँ पर है शॉर्ट साउंड. और यहाँ पर ए, तो ए लॉन्ग हो गया ना. यहाँ पर साउंड ए आ रहा है, ए, तो वहाँ पर है लॉन्ग साउंड. MAP, मैप. मैप. तो इट इज़ अ शॉर्ट साउंड. CAZE, केस. केस. तो लॉन्ग साउंड हो गया ना यहाँ पर. देन आफ्टर देन CAP, कैप. कैप. ऐप. ऐप. ऐप की आवाज़ आ रही है ना. ऐप. तो यहाँ पर शॉर्ट साउंड. TAPE, टेप. तो यहाँ पर ए की आवाज़ क्या आ रही है? लॉन्ग साउंड. BAT, बैट. बैट. तो यहाँ पर क्या है? शॉर्ट साउंड ऑफ ई. देन BAKE, बेक. तो यहाँ पर क्या है? ए का साउंड है वो लॉन्ग आ रहा है. तो यहाँ पर ऐसे ही इन वर्ड्स को हमें चूज़ करना है, विच इज़ द साउंड ऑफ लॉन्ग साउंड ऑफ ए एंड विच इज़ द शॉर्ट साउंड ऑफ. जो है लॉन्ग साउंड ऑफ ए, वहाँ उनको हम इस सीरीज में लिखेंगे, एंड विच वन इज़ अ शॉर्ट साउंड ऑफ ए, उनको हम यहाँ पर लिखेंगे. ओके स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम लिख रहे हैं
इस सीरीज में लॉन्ग साउंड। सबसे पहले क्या था, APPLE एप्पल। तो एप्पल क्या था, एप्पल शॉर्ट साउंड। तो एप्पल को हम कहाँ पर लिखेंगे, शॉर्ट साउंड। APPLE एप्पल। तो एप्पल को हम यहाँ पर लिखेंगे। एंड नेक्स्ट वन क्या था, GATE गेट, गेट। तो यहाँ पर ए का साउंड क्या है, लॉन्ग। इसको हम लिखेंगे इस सीरीज गेट। उसके बाद है FAN फैन, फैन, फैन। तो इट इज अ शॉर्ट साउंड, इसे हम लिखेंगे यहाँ पर फैन। एंड नेक्स्ट वन इज प्लेट, PLATE प्लेट, प्लेट। तो यहाँ पर ए का साउंड क्या आ रहा है, लॉन्ग आ रहा है। प्लेट को हम लिखेंगे यहाँ पर। देन आफ्टर दैट मैप, MAP मैप, मैप। तो मैप का साउंड क्या है, शॉर्ट साउंड। इसे हम लिखेंगे शॉर्ट साउंड। उसके आगे क्या है, CAGE केज, केज। तो इट इज अ लॉन्ग साउंड ऑफ इट, CAGE केज। उसके बाद क्या है, कैप, CAP कैप। और कैप को हम किस तरफ लिखेंगे, कैप। इट इज अ शॉर्ट साउंड ऑफ इट। यहाँ पर ए का साउंड क्या आ रहा है, शॉर्ट आ रहा है, तो यहाँ पर लिखेंगे कैप, CAP कैप। उसके बाद क्या है, टेप, TAPE टेप, टेप। टेप को क्या लिखेंगे हम, किस तरफ लिखेंगे, यस, लॉन्ग साउंड, टेप, TAPE टेप। एंड आफ्टर दैट क्या है उसके बाद, बैट, BAT बैट, बैट। तो बैट को क्या लिखेंगे हम, शॉर्ट साउंड। इट इज अ शॉर्ट साउंड ऑफ इट। एंड आफ्टर दैट लास्ट वन इज बेट, BAKE बेट, बेट। तो इट इज अ लॉन्ग साउंड। ओके स्टूडेंट, आज के लिए इतना ही। हाय स्टूडेंट्स।